आपके मोबाइल का साउंड बहुत कम है तो आप ये ऐप डाउनलोड करिए तो आपका मोबाइल का साउंड बहुत तेज हो जाएगा। ऐप का नाम है स्पीकर बूस्ट ऐप। इसको इंस्टॉल मैंने पहले से कर चुका है। इसको इंस्टॉल करके आप ओपन करें। उसके बाद ऐसा कुछ इंटरफेस जादू आएगा। है नशा है ऊपर से